पहले लोग घर के दरवाजे पर आदमी रखा करते थे ताकि कोई कुत्ता घर में न घुस जाए। आजकल लोग घर के बाहर कुत्ता रखते हैं ताकि कोई आदमी घर में न घुस जाए। पहले आदमी खाना घर में खाता था और हाजत के लिए घर के बाहर जाता था। अब खाना बाहर खाता है और हाजत घर में करता है। पहले शादियों में घर की औरतें खाना बनाती थीं और बाहर वालियों को नाचने के लिए बुलाया जाता था। अब खाना बनाने वाले बाहर से आते हैं और घर की औरतें नाचती हैं। पहले आदमी साइकिल चलाता था और गरीब समझा जाता था। अब आदमी कार से जिम जाता है साइकिल चलाने के लिए। गांव के बुजुर्ग पूरे दिन आग से नहीं उठेंगे और पूछने पर बताएंगे, ये तो ठंड कुछ भी नहीं है, ठंड तो हमारे जमाने में पड़ती थी। लोगों ने अपने घरों को जन्नत बना लिया है, पर जन्नत में घर